this session, we will try to learn the different aspects of research paper writing. Okay, so before starting, let us discuss about different types of research papers. So we have generally three types of research papers which we submit to different platforms, different conferences and journals. The first one is the short communication papers. Second one is a review paper. Third one is a research paper. Okay, so these are the three types of research papers. So short communication papers are those type of papers which are generally based on some very new concept. Okay, so that concept should not be published elsewhere before, and it should be a very new concept or some theory. So generally these papers are published based on some new idea. Okay, nowadays it is a bit difficult to publish it, as it is difficult to find anything very new. Okay, we have everything applied, we just research the topics. We do not search, we research, okay, which is already available. So it's a type of short communication paper where we generally just put the new idea into paper with some results and discussion and publish it. The next type of paper is a review paper. Okay, so a review paper is one in which we have the already researched topics. We search the available literature on website and different journals, and just compare the findings of different authors and put it in our word. Okay, so comparing the views of different authors based on a particular topic, and in this there is no need to create any new idea. Okay, understood well? So here the idea should be very new for a short communication type of research paper, and in case of review paper, we generally just go through the previous research papers and make a comparison between the concepts and publish it. The third type of category of research papers are the full length research papers. Okay, so in this type of research papers, we select a particular topic, okay, which could be new or some applied one, then do some literature review of it. Literature review means to follow the articles related to that particular topic. Okay, related to that particular topic. Then we make our results and conclusions and present it. So these are the full length research papers. Okay, so the first one is the short communication paper where the idea should be very new. The second one is the review paper where we just take the previous works and compare the results. In the third paper, we just take some point from the previous work or some new work. We will perform the experiment ourselves. Apne aap humne sab experiments karna hai, jo bhi results aayenge usko present karenge. Then that particular research paper will be known as the full length research paper. I hope it is clear. We can use the some doubts. Okay. The next is the research paper writing structure. So when we decided the type of research paper, okay, we are going to do this type of research paper, for example, review paper or some full length research article, then next step is the different parts of the research paper. Okay, so the different parts or the sections of a research paper are, first one is its title, then abstract and keywords, then comes the introduction part, then comes the methods and experimentation part, then comes the results, then discussions and the conclusions. So these are the different sections of a research paper article. Okay, so starting with the introduction section,
in this section, we generally present what is known to us, okay, our understanding of the concept. For example, in case of material science, we know these are the, for example, alloys. We know about the alloys. So the introduction section, we will present the understanding of the alloys. Okay, what we understand by the alloys, different types of alloys and different studies related with the alloys. Okay, so we will refer different research papers based on that particular alloy, for example, bronze. So we will study different literature available on the internet and the journals based on the bronze alloy. We will list the different findings of the research papers of different authors in the introduction section, and then find out the possible gap in between those literatures. Okay, for example, we have read 20 papers based on bronze alloy, and we find out that this particular percentage of the bronze alloy is not studied by anywhere. हमने कुछ find out कर लिया कि इतना percent 10% copper किसी ने study नहीं किया या कोई और ratio किसी research paper में नहीं मिला, then we will work on that particular alloy. Clear? So this is the importance of the introduction section. In this section, we just present the understanding of that particular topic and then find out the gap in the literature. Okay, and then we present then how and why should we fill that particular gap. जो गैप आपने फाइंड आउट किया है रिसर्च पेपर पढ़ के, उसको फिल कैसे करें, उसको आप अपने अपने वर्ड्स में अपने एक्सपेरिमेंटेशन से कैसे फिल कर सकते हैं. सो दैट मेक्स द इंट्रोडक्शन पार्ट ऑफ द रिसर्च पेपर. क्लियर? नेक्स्ट कम्स द मेथड सेक्शन. इन दिस सेक्शन वी जनरली एक्सप्लेन द डिफरेंट मेथड्स और डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स टू जस्टिफाई आवर पॉइंट्स. फॉर एग्जाम्पल, ब्रॉन्ज आपने बनाना था, आपने लेडेड ब्रॉन्ज बनाना था, फॉर एग्जाम्पल लेडेड ब्रॉन्ज जिसके अंदर लेड भी होता है. तो इन दिस सेक्शन यू विल एक्सप्लेन द डिफरेंट मटेरियल्स रिक्वायर्ड टू मैन्युफैक्चर दैट लेडेड ब्रॉन्ज. आपको लेड चाहिए होगा, कॉपर चाहिए होगा, ठीक है, और बहुत सारे एलिमेंट्स का रिक्वायरमेंट होगा. तो इन दिस सेक्शन यू विल एक्सप्लेन दोज मेथड्स, एंड देन टू प्रोड्यूस द अलॉय you need to have the casting. आपको casting बनाना पड़ेगा उन सब चीजों का. Then you will explain the casting method in this section as well. Okay, fine. Then comes the result. So after manufacturing the bronze alloy, the leaded bronze alloy, you will do some test to verify that it is the required bronze alloy जो आपको बनाना था, which you were supposed to fabricate. So that will comes under the result section. Here you will put the microstructure of that alloy जो आपने बनाया, उसका microstructure बताएंगे, उसके अंदर बताएंगे कि इस जगह पे copper है, इस जगह पे lead है, इस जगह पे tin है, इस जगह पे sulfur है, and so on. So those all things will come under the heading of result section. Hence result section. Then comes the discussion section. In this section, you will explain the different results obtained by manufacturing that particular bronze alloy. For example, you test that bronze alloy for the strength test. Okay, so here in the result section, you will put all the graphs of the stress strain, graphs of the strength test, and discuss the results in this discussion section. Okay, then comes the conclusion section. In this section, you will conclude the whole paper in some one or two paragraph to conclude the research paper. Okay, so these are the different sections of a research article, research paper. Okay, so let me show you a actual research paper and how that those things are happen. I have a copy of that research paper. Let me okay. So is this paper visible?
Mike, so please say yes or no. Yes. Okay, okay. Fine, fine. Thank you. Thank you. Thank you. So this is a particular representation of a research paper. आप जब एक रिसर्च पेपर लिख देंगे, फॉर एग्जाम्पल लिख दिया, उसको किसी जर्नल में आपने भेज दिया, तो जर्नल में आप उसको वर्ड फॉर्म में भेजेंगे, कुछ इस तरीके से लिख के भेजेंगे, और जर्नल वाले उसको इस तरीके से पब्लिश करके भेजेंगे. सो दिस इज द फर्स्ट, दिस इज द नेम ऑफ द जर्नल. ओके, जैसे बुक है आपकी मैन्युफैक्चरिंग की, आप बीएस रघुवंशी पढ़ते हो, तो बीएस रघुवंशी का जो पब्लिशर है वो है धनपतन राय. सो दिस इज द पब्लिशर ऑफ दैट रिसर्च पेपर. सो इट इज द जर्नल नेम. ओके, देन कम्स द हेडिंग. दिस इज द फुल लेंथ आर्टिकल. यहाँ पे लिखा हुआ इट इज अ फुल लेंथ आर्टिकल. तो जो थर्ड टाइप ऑफ हमने कैटेगरी देखा था आर्टिकल्स का, वो है फुल लेंथ आर्टिकल. ओके, देन कम्स द टाइटल ऑफ द रिसर्च पेपर, व्हिच इज द इफेक्ट ऑफ फ्लाई एश पार्टिकल्स विथ एल्यूमिनियम मेल्ट ऑन द वियर ऑफ एल्यूमिनियम मेटल मैट्रिक्स कंपोजिट्स. ओके, सो बाय दिस टाइटल, while writing the research article, your title should be self-explanatory about your research. Title ऐसी कुछ भी नहीं लिख देना है. Title पढ़ के ही आपको समझ आ जाना चाहिए कि इस research paper में क्या चीज है. Okay, so here with the help of this title, we can conclude that here some flyash particles, कुछ flyash particles हैं वो हमने यूज किए हैं, एंड विद द हेल्प ऑफ दोस फ्लाइश पार्टिकल्स, हियर इज द आर्टिकल, हियर, सो हियर सम फ्लाइश पार्टिकल हैज बीन एडेड टू एल्यूमिनियम मेल्ट, मींस हो गया कास्टिंग. तो एल्यूमिनियम की कास्टिंग में फ्लाइश पार्टिकल ऐड किए हैं हमने. ओके, टू मेक ए एल्यूमिनियम मेटल मैट्रिक्स कंपोजिट. क्लियर है इतना ना? इससे समझ आ गया. और बनाने के बाद हमने क्या किया, जो हमारे पास एल्यूमिनियम मेटल मैट्रिक्स कंपोजिट बना है उसका वियर हमने फाइंड आउट किया. वी एनालाइज्ड द इफेक्ट ऑफ दीज फ्लाइश पार्टिकल्स ऑन द वियर बिहेवियर ऑफ एल्यूमिनियम मेटल कंपोजिट्स. तो टाइटल से ही हमें क्लियर है कि इस रिसर्च पेपर में आगे क्या है, हमारे काम का है कि नहीं है, हम टाइटल पढ़ के ही फाइनलाइज कर लेंगे. देन कम्स द नेम ऑफ द ऑथर्स. जो भी उस टाइटल को, उस रिसर्च पेपर को लिखने में ऑथर्स थे, उन सबके नाम आते हैं. देयर शुड नॉट बी एनी मिस्टर मिस डॉक्टर प्रोफेसर, नाम के आगे कुछ लगाने की जरूरत नहीं है, जस्ट राइट द नेम्स. देन कम्स द एफिलेशन, जो उनके एफिलेशंस था वो सब आपको यहाँ पे लिखने हैं. एंड देन कम्स द फर्स्ट पार्ट ऑफ द रिसर्च पेपर विच इज द एब्स्ट्रैक्ट. ओके, सो एब्स्ट्रैक्ट इज द whole summary of the research paper in the form of a single paragraph. एक paragraph में आपने abstract पूरे research paper का summary आपने लिख देना है. So that is abstract. Clear हो abstract क्या है? Abstract के अंदर आपने पूरा summarize करके लिख देना है जो भी आपने research paper में पढ़ा है. Okay, so abstract will have some one or two introduction statements. कुछ इंट्रोडक्शन स्टेटमेंट्स होंगे, उसके बाद आपने किस मेथड से अपना एक्सपेरिमेंटेशन परफॉर्म किया है, उसके बाद क्या आपके रिजल्ट्स आए थे, ये सारी चीजें हमें एब्स्ट्रैक्ट में मिलती हैं. ओके, देन कम्स द सेकंड पार्ट ऑफ द पेपर विच इज द कीवर्ड्स. सो हियर यू विल प्रोवाइड सम 5, 6, 7 कीवर्ड्स रिलेटेड टू योर रिसर्च. फॉर एग्जाम्पल इन दिस रिसर्च some casting process is used, वो नाम दे दिया. pin on disk method use हुआ है, वो नाम दे दिया. composite बनाया है, वो नाम दे दिया. aluminium का बनाया है, aluminium नाम दे दिया. fly ash उसके अंदर extra add किया है, तो fly ash का keyword डाल दिया. so keyword help, these keywords helps us to search the particular topic effectively. तो मान लो आपको आपको गूगल पे सर्च करना था कि मुझे फ्लाई ऐश से रिलेटेड कोई रिसर्च पेपर चाहिए, आप गूगल पे फ्लाई ऐश एल्यूमिनियम मेटल मैट्रिक्स कंपोजिट्स लिख देंगे. क्लियर? तो उससे आपके पास गूगल पे ये पेपर, इससे रिलेटेड, फ्लाई ऐश से रिलेटेड जितने भी पेपर होंगे
वो सब आपको प्रेजेंट हो जाएंगे. ओके, देन कम्स द इम्पोर्टेंट द फर्स्ट फर्स्ट सेक्शन ऑफ द बॉडी बॉडी अदर देन द एब्स्ट्रैक्ट एंड कीवर्ड्स. सो फर्स्ट वन इज द इंट्रोडक्शन. ओके, सो इन द इंट्रोडक्शन वी विल राइट सम इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट अबाउट द रिसर्च एंड देन वी डिस्कस. देखो सेकंड पॉइंट क्या था इंट्रोडक्शन में, पहले तो इंट्रोडक्शन दे दिया अपने टॉपिक के बारे में, उसके बाद उस पर्टिकुलर टॉपिक से जो भी प्रीवियस रिसर्च हुई है उसको हम एक्सप्लेन करते हैं, दैट इज नोन एज लिटरेचर रिव्यू. यहाँ पे आप नंबर देख रहे होंगे 7, 12, 3, 14, 4, 7, 17. तो ये सब ये आपकी प्रीवियस रिसर्च है जो इस टॉपिक से हुई है, तो वो आपको अपने फॉर्म में यहाँ पे इसमें आपने प्रेजेंट करनी है. ओके, क्लियर हो गया. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो 11th में रहीम पोर एट ऑल. देखो यहाँ पे एट ऑल लगाया है. व्हाट डज इट मीन दैट इन दिस रिसर्च द फर्स्ट ऑथर इज द रहीम पोर और इसके अलावा भी और भी ऑथर्स हैं. तो सबका नाम नहीं लिखते हैं, ऐसे बहुत ज्यादा हो जाएगा. आप फर्स्ट ऑथर का सरनेम लिखते हैं एंड देन जस्ट एड द एट ऑल. ओके, यहाँ पे देखो 11 नंबर पे ये रिसर्च है, तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ एक्चुअली में ये था क्या. यहाँ पे देखो 11 नंबर पे फर्स्ट ऑथर है रहीम पोर, सेकेंड ऑथर है डबल ए टॉफिक, थर्ड ऑथर है मेजहरी, फोर्थ है शैबनी. तो चार ऑथर है उस रिसर्च पेपर के. तो जब आप इस रिसर्च पेपर को इस प्रीवियस फाइंडिंग को एक्सप्लेन करेंगे अपने इंट्रोडक्शन के अंदर, आप चारों ऑथर के नाम नहीं लिखते हैं, आप सिर्फ फर्स्ट ऑथर का नाम लिखेंगे और वो भी क्या सरनेम, सिर्फ उसका सरनेम. उसके बाद लगा देंगे एट ऑल, दैट मीन्स कि इसमें और भी ऑथर्स हैं. फॉर मोर इंफॉर्मेशन आप नंबर 11 पे नीचे चेक कर सकते हैं. ठीक है, तो इस तरीके से हम लिटरेचर रिव्यू लिखते हैं इंट्रोडक्शन में. यहाँ पे लिख दिया गया रहीम पोर एट ऑल, ठीक है, यूज्ड द टेक्निक्स ऑफ आर्टिफिशियल न्यूरो नेटवर्क एल्गोरिदम टू प्रिडिक्ट दैट एल्यूमिनियम विद 20% B4C प्रोवाइड्स बेटर वियर रेसिस्टेंस एज कंपेयर टू अदर परसेंटेजेस ऑफ द B4C रीइंफोर्समेंट. तो यहाँ पे रहीम पोर के ग्रुप ने एल्यूमिनियम के अंदर बोरोन कार्बाइड B4C अलग अलग परसेंटेजेस में मिक्स किया. एक कंपोजिट बनाया उसमें 5% B4C, दूसरे में बनाया 10% B4C, ठीक है, थर्ड में बनाया 15% B4C फॉर एग्जांपल, फोर्थ में बनाया 20% B4C. तो रहीम पोर ने ये इन कंपोजिट को फैब्रिकेट करने के बाद ही एक्सपेरिमेंटेड द वियर नेचर विद द हेल्प ऑफ this artificial neural network and find out that aluminium with 20% B4C provides better wear resistance as compared to others. Okay, तो रहीम पोर का जो पूरा पेपर है, जो मान लो 8 और 10 पेजेस का वो पेपर है, वो सारा क्रक्स आपने 3, 4, 5 लाइंस में एक पैराग्राफ फॉर्म में इंट्रोडक्शन में इंट्रोड्यूस करना है. क्लियर, आपको पूरा पेपर लिखने की जरूरत नहीं है, पूरा पेपर पढ़ना है, उसके बाद उसका क्रक्स लिखना है इंट्रोडक्शन में, और इस चीज को हम कहते हैं लिटरेचर रिव्यू. ओके, तो इज इट क्लियर, लिटरेचर रिव्यू क्लियर है? चैट बॉक्स में लिखो, म्यूट करके बोलो, अनम्यूट करके. इज इट क्लियर, लिटरेचर रिव्यू इज क्लियर? Meaning of literature review is clear. It means that you will study the whole paper and then represent your understanding of that particular topic into some 4 or 5 lines. Clear? So that is known as literature review. Clear? Okay, literature review. Introduction ka first part tha hamara literature introductory statement. Then second part tha hamara literature review. ठीक है, दैट इज क्लियर, दैट वाज द लिटरेचर रिव्यू. ओके, सो दैट इज क्लियर. नेक्स्ट कम्स द पार्ट, द थर्ड पार्ट ऑफ द इंट्रोडक्शन. इंट्रोडक्शन में भी इसमें 3 पार्ट थे. पहले में वी एक्सप्लेन द इंट्रोडक्शन अबाउट द इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट्स अबाउट फॉर एग्जांपल एल्यूमिनियम फ्लाइएशन ऑल दैट. सेकेंड में वी विल एक्सप्लेन द प्रीवियस रिसर्च रिलेटेड टू दैट पर्टिकुलर टॉपिक
And in the third step, we will inform the possible gaps in the previous research. Okay, and explain what we are going to do in our research. Okay, so यहाँ पे देखो last paragraph देखो इस research paper का यहाँ पे क्या है? It was decided to use fly ash in a positive way to enhance the mechanical properties of the aluminium composites. ठीक है, तो last paragraph में आपने जो पीछे gap पड़ा वो सब आपने लिख दिए. ठीक है, उसमें आपको क्या पता लगा? So by looking at harmful effects and to reduce the fly ash contents from the atmosphere, it was decided to use fly ash in a positive way to enhance the mechanical properties of the composites. तो इस last paragraph से आपके work की novelty पता लग गई कि आप करना क्या चाह रहे हैं. Okay, then in this paper, the influence of fly ash contents on aluminium matrix was studied and a potential composite material is proposed for various mechanical applications like engines and bearings. तो fly ash aluminium में mix करने के बाद जो आपके पास material बनेगा उसकी possible application आप उस material को engines में use कर सकते हैं, bearing में use कर सकते हैं. ये हमें introduction section से पता लग गया. Okay, so this is the introduction of the research paper. Then comes the second part, which is the methods or experimentation. Okay, so in this section, we will explain our material, जो आपने material use किया है, उसको explain करेंगे, और उस material को बनाने में जो भी method आप use कर रहे हैं, जो भी experiment आप use कर रहे हैं, उसको explain करेंगे. So in this case, here the authors have used this machine, which is the stir casting setup. तो इस section में you will explain this setup. स्टर कास्टिंग सेटअप को एक्सप्लेन करेंगे और बताएंगे किस तरीके से आपने वो मटेरियल बनाया. ठीक है, और इस सेक्शन के दूसरे पार्ट में जो मेजरमेंट्स हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मुझे वियर मेजर करना था, फिर आप बताएंगे कि वियर को कैसे मेजर करेंगे. तो हेयर ए पिन ऑन डिस्क, ये पिन ऑन डिस्क सेटअप होता है. दिस सेटअप हैज बीन यूज्ड बाय द ऑथर्स टू वियर द टू मेजर द आउटपुट कंपोनेंट. दिस इज द पिन ऑन डिस्क सेटअप. ओके, तो एक्सपेरिमेंटेशन और मेथड सेक्शन में दो चीजें आपने एक्सप्लेन करनी है. फर्स्ट कि आपने कैसे मटेरियल बनाना है, या कैसे आपका डेटा जो है वो इकट्ठा करना है, चाहे थर्मल से रिलेटेड है, चाहे प्रोडक्शन है, चाहे डिजाइन है, चाहे थ्योरेटिकल है. तो डेटा तो आपको चाहिए, तो डेटा कैसे गैदर करोगे और उस डेटा को एनालाइज किस तरीके से करोगे वो आप मेथड सेक्शन में एक्सप्लेन करेंगे. देन कम्स द रिजल्ट एंड डिस्कशन सेक्शन. इसके अंदर जो भी आपके रिजल्ट्स हैं, जैसे इस केस में माइक्रोस्ट्रक्चर डाला है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे यहाँ पे फ्लाई ऐश पार्टिकल आपको दिख रहे हैं, तो इससे कंफर्म हो गया कि फ्लाई ऐश उसके अंदर मिक्स हो गया है. ठीक है, फिर कुछ माइक्रोस्ट्रक्चर के अलावा कुछ ग्राफिकल रिजल्ट्स डाले हैं, जैसे वियर लो फ्लाई ऐश वाले में वियर ज्यादा आ रहा है, जैसे जैसे आप फ्लाई ऐश बढ़ा रहे हैं तो वियर अमाउंट है ग्राम में वो कम होता चले जा रहा है. ठीक है, ऐसे ही कॉफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन का आपने ग्राफ डाल रखा है. तो वीयर एंड कॉफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन जो भी आपके आउटपुट है उससे रिलेटेड जो भी चीजें हैं उन सबको आप रिजल्ट सेक्शन में करेंगे और डिस्कशन में उनका इंटरप्रेट करेंगे, उनको एक्सप्लेन करेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है. देन कम्स द कंक्लूजन. पूरे सेक्शन को, पूरे पेपर को आप कुछ पॉइंट्स में यहाँ पे कंक्लूड कर देते हैं. जैसे इस पेपर में हमने क्या देखा कि एक कंपोजिट बनाया है, फिर उसका वियर मेजर किया है, वियर के रिजल्ट्स हैं, तो वही कंक्लूड कर दिया यहाँ पे दैट फ्लाई ऐश कंटेंट्स आर सक्सेसफुली यूज्ड टू फैब्रिकेट द एल्यूमिनियम मेटल मैट्रिक्स. दूसरा, ऑप्टिकल माइक्रोस्ट्रक्चर ऑफ द कंपोजिट्स इंडिकेटेड द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द फ्लाई ऐश कंपोनेंट्स थ्रू आउट द एल्यूमिनियम मैट्रिक्स. तीसरा, वियर से रिलेटेड है. चौथा, कॉफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन से रिलेटेड है. ओके, नेक्स्ट कम्स द लास्ट पार्ट ऑफ द पेपर विच इज द रेफरेंसेस. इस पूरे रिसर्च पेपर को बनाने में जिन पेपर्स की आपने हेल्प की है उनको हम लिस्ट कर देते हैं इन द सेक्शन ऑफ रेफरेंसेस. क्लियर, सो दिस इज द होल स्ट्रक्चर ऑफ ए एक्सपेरिमेंटल, स्पेसिफिकली एक्सपेरिमेंटल रिसर्च पेपर. इस तरीके से आप एक रिसर्च पेपर लिखते हैं. ओके, सो अगर आपको बोला जाए कि एक इस पर्टिकुलर रिसर्च पेपर का लिटरेचर रिव्यू करो, तो आप पूरा पेपर पढ़ेंगे, उसके बाद पूरा एक दो पेज का रिव्यू नहीं करेंगे, आप सिर्फ दो लाइन में लिख देंगे. ठीक है, तो इसमें क्या लिख सकते हैं, दैट इन द वर्क ऑफ, फॉर एग्जांपल इन द वर्क ऑफ शर्मा, फर्स्ट ऑथर का फर्स्ट नेम,
In the work of Sharma et al., it is presented that with higher amount of fly ash contents, the wear from the aluminium composites reduces. सिर्फ ये दो लाइन लिखनी है, दो लाइन में पूरे पेपर का क्रक्स पता लग गया आपको. सो दैट विल बी द रिव्यू ऑफ दिस पेपर. क्लियर? सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ ए रिसर्च पेपर. आई होप दिस इज क्लियर. ओके, तो एक एक करके थोड़ा सा एक्सप्लेन पीपीटी की फॉर्म में भी देख लेते हैं किस तरीके से इंट्रोडक्शन होता है, ये सब होता है. तो पहले देखो इंट्रोडक्शन. इन द इंट्रोडक्शन सेक्शन वी नीड टू डिस्कस द प्रॉब्लम विच इज टू बी सॉल्व. एक प्रॉब्लम थी फ्लाई ऐश कंटेंट बहुत ज्यादा एटमोसफेयर में. इफ सम ह्यूमन एनिमल्स एनीथिंग इनहेल दोज फ्लाई ऐश कंटेंट्स, तो दैट विल कॉज हार्म टू दैट पर्टिकुलर एंटिटी. ओके, सो इट्स अ प्रॉब्लम. ठीक है, सो वी नीड टू रिड्यूस और इफेक्टिवली यूज द फ्लाई ऐश कंटेंट्स. वो तो हो गया प्रॉब्लम आपका. ठीक है, उसको कैसे करना है, ठीक है, उससे प्रीवियस उस पर्टिकुलर टॉपिक पे क्या प्रीवियस रिसर्च हुआ है, दैट विल इंक्लूड. सो इट इंक्लूडेड द लिटरेचर एंड समराइजेस द अंडरस्टैंडिंग ऑफ द प्रॉब्लम एंड द लास्ट पैराग्राफ ऑफ इट प्रोवाइड्स द लिटरेचर गैप एंड नोवेलिटी ऑफ द वर्क. क्लियर? तो तीन सेक्शन हो गए हमारे इंट्रोडक्शन के. पहले में प्रॉब्लम डिस्कस कर लिया, फ्लाई ऐश से बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, उससे रिलेटेड जो पहले काम हो रखा है वो आपने समराइज कर दिया, उसके बाद जो आपका काम है, जो आपकी नोवेलिटी है, वो आपने डिस्कस कर लिया. क्लियर? नेक्स्ट कम द मेथड्स और द एक्सपेरिमेंटेशन. हियर वी प्रेजेंट हाउ वी डिड द स्टडी एंड व्हाट मेथड्स वर यूज्ड टू जनरेट द डेटा. इट मीन्स दैट व्हाट मशीन्स, व्हाट मेथड्स, व्हाट मटीरियल्स वर यूज्ड टू कंडक्ट द स्टडी. सो इन आवर केस fly ash and aluminium was the material. Method tha stir casting. The method was to fabricate the material was stir casting and machine, a pin on this machine was used to measure the wear. To ye teeno cheeze humne explain karna hai method section mein. Next come the results. So here we explain the important findings of the study and do not try to discuss any importance of the findings. So this will be covered in the discussion section. आपने सिर्फ ग्राफ, टेबल्स, फ्लो चार्ट्स, जो भी आपके पास डेटा है वो सब रिजल्ट्स में यूज करना है. उसका जो उसका डिस्कशन होगा वो आपने नेक्स्ट स्टेप में, विच इज द डिस्कशन, वहां पे यूज करना है एंड कंक्लूजन. तो एक्सप्लेन द मीनिंग ऑफ द फाइंडिंग्स एंड ऑल्सो इंक्लूड्स द लिमिटेशंस टू योर स्टडी. डिस्कस पॉसिबल फ्यूचर रिसर्च दैट इज नीडेड. ये आपने कंक्लूजन में डिस्कशन यूज करना है. तो डिस्कशन में जो भी रिजल्ट्स आए उसको डिस्कस कर लो और एक अलग से सेक्शन बनाओ कंक्लूजन, वहां पे आप इम्पोर्टेंट फाइंडिंग को लिख दो एंड देन एक्सप्लेन और राइट सम फ्यूचर एस्पेक्ट और फ्यूचर स्कोप ऑफ योर स्टडी एज वेल. क्लियर? सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ ए रिसर्च पेपर. क्लियर? Somebody came. ओके, आई होप इट इज क्लियर. ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे ये थोड़ा क्वेश्चन इररेलेवेंट हो गया है क्योंकि एक स्लाइड मैंने बीच में हटा दी. ठीक है, तो उसको बाद में देखते हैं. ठीक है, अब देखते हैं आपने एक रिसर्च पेपर लिखना है तो लिखना कैसे शुरू करें. सो व्हेन टू स्टार्ट राइटिंग. ओके, व्हेनेवर यू हैव ए पर्टिकुलर प्रॉब्लम, यू हैव ए पर्टिकुलर सॉल्यूशन फॉर दैट प्रॉब्लम, यू विल डू सम एक्सपेरिमेंट्स, यू विल एनालाइज द रिजल्ट्स, आपके पास कुछ ग्राफ्स आएंगे, कुछ पिक्चर्स आएंगी, कुछ मटेरियल की इंफॉर्मेशन होगी, टेबल्स होंगी. ठीक है, वो सारे आप इकट्ठे करके रख लो अपने पास. ठीक है, और इस ऑर्डर में चलना है. दिस शुड बी द आइडियल ऑर्डर टू राइट ए पर्टिकुलर रिसर्च आर्टिकल, रिसर्च पेपर. सबसे पहले आपने मेथड्स डिस्कस करनी है. मेथड, मटेरियल क्या था, क्या मेथड आपने यूज किया उसको फैब्रिकेट करने का. ठीक है, आपने क्या मेथड यूज किया उसके आउटपुट्स को मेजर करने का, तो सब कुछ आपने मेथड्स में डिस्कस करना है. देन कम्स द रिजल्ट. रिजल्ट के अंदर आपने जो जो ग्राफ्स ऑब्टेन किए हैं, जो जो ग्राफ आपने ऑब्टेन किए हैं, टेबल आपके पास आई हैं, वो सारे आपने रिजल्ट सेक्शन में
इंक्लूड कर रहे हैं. देन कंक्लूजन, कंक्लूड करो अपने रिजल्ट्स को इन द फॉर्म ऑफ सम पैराग्राफ. देन कम्स द नेक्स्ट सेक्शन विच इज द इंट्रोडक्शन. इंट्रोडक्शन कम्स एट आफ्टर रिजल्ट एंड कंक्लूजन सेक्शन. जस्ट हैव ए लुक एट इट. पहले कंक्लूजन आ जाएगा, रिजल्ट्स आ जाएगा, उसके बाद इंट्रोडक्शन सेक्शन आ रहा है. और जब पूरा पेपर लिखा जा चुका है, नाउ यू हैव द रिजल्ट्स, यू हैव द कंक्लूजन, यू हैव द मेथड, यू हैव द लिटरेचर रिव्यू, देन राइट द एब्स्ट्रैक्ट एंड कीवर्ड्स इन द टाइटल. ओके, एब्स्ट्रैक्ट लास्ट में क्यों आ रहा है? एज आई हैव ऑलरेडी डिस्कस, गेट एब्स्ट्रैक्ट प्रेजेंट्स द होल समरी ऑफ द रिसर्च आर्टिकल. अगर आपके पास पहले से ही आपके पास रिजल्ट, आप फर्स्ट पार्ट है ये रिसर्च पेपर का, बट आप सबसे पहले नहीं लिख सकते इसको. क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि आपके पास रिजल्ट्स नहीं है अभी, है ना. पहले रिजल्ट्स आएंगे, उसको कंक्लूड करोगे, फिर थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन लिखोगे अपने पेपर का, उन सबको मिला के समराइज करोगे इन द फॉर्म ऑफ एब्स्ट्रैक्ट. ओके, एंड बेस्ड ऑन योर रिसर्च पुट सम कीवर्ड्स एंड देन सम टाइटल. ओके, सो दिस शुड बी द सीक्वेंस ऑफ एन आइडियल रिसर्च पेपर राइटिंग. ठीक है, सो फॉर राइटिंग देर आर सम स्टेप्स. पहला स्टेप क्या है? बिफोर राइटिंग द होल पेपर, जस्ट पुट योर फिगर्स, टेबल्स, चार्ट्स, इट मींस योर रिजल्ट चार्ट्स, रिजल्ट रिजल्ट फिगर्स ऑन ए पर्टिकुलर वर्ड फाइल. जहां जहां आपको जो सीक्वेंस है ना, जैसे आपने आपने सबसे पहले स्टर कास्टिंग किया, तो स्टर कास्टिंग का फिगर लगा दो. फिर आपने पिन ऑन डिस्क किया, आपने पिन ऑन डिस्क का फिगर लगा दो. फिर माइक्रोस्ट्रक्चर किया, माइक्रोस्ट्रक्चर का फिगर लगा दो. बीए टेस्टिंग के कुछ रिजल्ट्स आए, उसका टेबल्स आया, वो फिगर और टेबल सीक्वेंस वाइज अरेंज कर लो. लिखना कुछ नहीं है, जस्ट फर्स्ट पुट ऑल द फिगर्स एंड टेबल ऑन ए ब्लैंक डॉक्यूमेंट एंड प्लेस देम इन ए पर्टिकुलर ऑर्डर एज रिक्वायर्ड. स्टेप वन. स्टेप टू पे राइट अबाउट द मेथड सेक्शन. स्टेप टू में आप एक्सप्लेन करेंगे एक्सपेरिमेंट्स कैसे किए, आपने कास्टिंग कैसे की, आपने पिन ऑन डिस्क के टेस्ट कैसे किए, स्ट्रेंथ कैसे मेजर किया, हार्डनेस कैसे मेजर किया. ठीक है, उन सब मेथड्स को थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करो एंड एक्सप्लेन व्हाई एक्सपेरिमेंटल प्रोसीजर्स वर सेलेक्टेड. जैसे आपने हार्डनेस टेस्ट किया, आपने बीकर हार्डनेस टेस्ट किया. हार्डनेस तो रॉकवेल भी होता है, ब्रेनल भी होता है, नूब भी होता है, बहुत सारे हार्डनेस टेस्ट होते हैं. तो व्हाई डिड यू सेलेक्ट दैट पर्टिकुलर वीकर हार्डनेस टेस्ट? ओके, तो उसको आपने जस्टिफाई करना है वहां पे. हाउ मटेरियल्स वर फैब्रिकेटेड, हाउ मेजरमेंट्स वर डन एंड सम मैथमेटिकल. अगर आपने कोई मैथमेटिकल स्टैटिस्टिकल मेथड यूज किया है रिजल्ट्स के लिए, तो उसको एक्सप्लेन करो. ओके, एंड ट्राई टू यूज पास्ट टेंस इन राइटिंग एंड डू नॉट डिस्कस एनी रिजल्ट्स. रिजल्ट्स नहीं लिखने हमने. इट इज जनरली 10% ऑफ द पेपर. अगर 10 पेज का कोई पेपर है, तो मेथड का सेक्शन 1 और 1.5 पेज, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए. इट शुड बी लेस देन और इक्वल टू 10% ऑफ द होल पेपर. क्योंकि मेन जो हार्ट होता है पेपर का, दैट इज रिजल्ट एंड डिस्कशन, उस पर ज्यादा फोकस होना चाहिए. नेक्स्ट कम द रिजल्ट्स. टू प्रेजेंट द रिजल्ट्स इन द सेम ऑर्डर एज यूज इन द मेथड्स. जैसे मेथड में पहले आपने स्टर कास्टिंग लिखा है, फिर पिन ऑन डिस्क, फिर हार्डनेस, तो रिजल्ट्स में भी पहले स्टर कास्टिंग के रिजल्ट डालने, फिर आपने मान पिन ऑन डिस्क किया था तो पिन ऑन डिस्क के रिजल्ट डालने हैं, फिर आपने हार्डनेस किया है तो हार्डनेस के रिजल्ट डालने हैं. एंड प्रेजेंट द डाटा विद द हेल्प ऑफ फिगर एंड टेबल्स एंड टेक्स्ट. देन डिस्कस दोज रिजल्ट्स, एक्सप्लेन करो उन रिजल्ट्स को, इंटरप्रेट करो अपनी फाइंडिंग्स को, उससे क्या क्या आया आपका रिजल्ट वो डिस्कस करो यहाँ पे. फिफ्थ स्टेप में उनको कंक्लूड करो. तो ब्रीफली प्रेजेंट्स हाउ योर वर्क एडवांसेस द फील्ड फ्रॉम द प्रेजेंट स्टेट. मतलब फ्लाई ऐश के बारे में आपको पता था कि इतना कर रखा है, उससे आगे कैसे गए आप वो उसमें यूज करो. एंड सजेस्ट सम फ्यूचर स्टडीज एंड एक्सपेरिमेंट्स. कुछ फ्यूचर स्कोप भी डिस्कस करो कि ओके, हमने 10% फ्लाई ऐश तक यूज किया था, फ्यूचर के जो रिसर्चर्स हैं वो 10% से आगे भी यूज कर सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल लाइक दैट. ओके, देन कम्स द इंट्रोडक्शन. सो राइट द इंट्रोडक्शन, डिस्कस द गैप्स इन नॉलेज एंड मेथड्स टू फिल दैट गैप, स्टेट द पर्पस ऑफ योर रिसर्च
and include main contents found in the previous research. Okay, then step 7, choose a title, abstract, summarize the whole work into a paragraph, 150 to 200 words, for example, and put some keywords. These are the different steps of the research paper writing. Okay, then comes some important factors about research writing. Okay, for example, here, a important research writing should have these four characteristics. First is coherence. There should be a coherence in the research writing. Okay, include every necessary information in each section and make sure not to repeat the information unless very necessary. Research article का coherence होना चाहिए step by step. आपने methods में stochasticism discuss कर लिया तो उस stochasticism को results में discuss करने की जरूरत नहीं है. Repeat नहीं करनी unnecessary कोई चीज. Okay, then comes the organization. तो research paper writing जब पूरा हो जाता है तो इस फॉर्म में वो पेपर ऑर्गेनाइज होना चाहिए. फर्स्ट शुड बी इंट्रोडक्शन, देन मेथड्स और एक्सपेरिमेंट्स, रिजल्ट्स, डिस्कशंस, कंक्लूजंस एंड रेफरेंसेस. सो पुट राइट कंटेंट एट राइट प्लेस. जहां रिजल्ट है वहां रिजल्ट की बात होनी चाहिए, जहां पे मेथड्स है वहां पे मेथड्स की ही बात होनी चाहिए. ओके, देन रेलेवेंस. ओके, कंफर्म टू द जनरल गाइडेंस. जो जनरल आप उसमें जिसमें भी सबमिट करना है पेपर उसकी गाइडेंस को फॉलो करें, गाइडलाइंस को पढ़ें, उस हिसाब से अपने पेपर को बनाएं एंड चूज ए सिग्निफिकेंट डेटा टू प्रेजेंट इन ईच सेक्शन. ओके, जो भी आपके पास रिजल्ट आए, कुछ इनसिग्निफिकेंट रिजल्ट्स भी आएंगे तो उसको दोबारा रिपीट करके, दोबारा उन एक्सपेरिमेंट्स को परफॉर्म करके सेलेक्ट द सिग्निफिकेंट डाटा. एंड लास्ट शुड बी क्लैरिटी, शैल बी ईजी टू रीड एंड अंडरस्टैंड. ओके, आप पेपर इस तरीके से लिखना है कि सामने वाला जो पढ़ेगा पेपर को वो उसको पढ़ने में इजी हो और अंडरस्टैंडेबल हो. सो यूज प्रॉपर ग्रामर एंड फ्रेजिंग. सो दीज आर दी फोर इंपॉर्टेंट फैक्टर्स ऑफ ए रिसर्च राइटिंग. ठीक है, क्लियर? नाउ बेस्ड ऑन दिस एक छोटा सा एक क्वेश्चन है. ये क्वेश्चन आप देखो, ठीक है, इट रीड्स विच वन इज नॉट ए फैक्टर that affects the quality of research writing. A, B, C, D चार options है, coherence, organization, novelty, clarity. इन चार में से वो कौन सा है जिससे आपकी research writing affect नहीं होती है. Clear? Question देख लिया, लिखो answer जल्दी से. C, C लिखा है मिनाज, अनुरंजन, मनीष. ठीक है, C is written as. ठीक है, ओके, C is correct answer, novelty. देखो यहाँ पे टर्म है क्वालिटी ऑफ रिसर्च राइटिंग. आपने रिसर्च पेपर को लिखा है तो उसमें नोवेलिटी इज लीस्ट इंपॉर्टेंट. कोहरेंस होना चाहिए, ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए, क्लैरिटी होना चाहिए, दैट इज ओके. ठीक है, बट एक रिसर्च आर्टिकल की क्वालिटी, ओवरऑल क्वालिटी जो होगी दैट विल डायरेक्टली डिपेंड ऑन novelty. यहाँ पे novelty is correct, ठीक है, but यहाँ पे देखो it may affect the research findings. What does it mean? It means that okay, आपने जैसे अभी आपको मैंने जो पेपर दिखाया उसमें फ्लाई ऐश 2-4-6% यूज किया था. ठीक है, 2-4-6% उसमें फ्लाई ऐश हमने यूज किया था. क्लियर हो गया? ठीक है, अब आप क्या करते हो, मनीष, मिनाज और 2-3 लड़के मिलके उसी परसेंटेज पे 2% फ्लाई ऐश डालते हैं एल्यूमिनियम पे, 4% एल्यूमिनियम में डालते हैं, फिर 6% फ्लाई ऐश डालते हैं और रिजल्ट निकालते हैं, और रिजल्ट जो पेपर में पढ़े हैं बिल्कुल सेम आते हैं. ठीक है ना, तो आपने वो रिसर्च पेपर पूरा क्लैरिटी के साथ लिखा, पूरा कोहरेंस बना के लिखा और पूरा क्लैरिटी के साथ उसको रेलेवेंस बना के वो पूरा पेपर लिखा और जर्नल में भेज दिया, तो आपका पेपर वहां से बहुत अनलाइकली है कि एक्सेप्ट होगा, वो रिजेक्ट हो जाएगा. क्यों रिजेक्ट होगा, रीजन बताओ, है कुछ रीजन आपके दिमाग में आया? देखो प्राइम रीजन क्या है कि वो रिसर्च जो आपने जर्नल में भेजी है आप पब्लिश होने के लिए, दैट हैज ऑलरेडी बीन पब्लिश्ड, वो पहले से ही पब्लिश्ड है. आपने उसमें नया क्या कर दिया? नया मींस कोई नोवेलिटी तो थी नहीं वर्क में. ओके, तो नोवेलिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट
when you need to पब्लिश योर रिसर्च आर्टिकल. सो अपार्ट फ्रॉम दिस, ये रिसर्च राइटिंग में तो ये बिल्कुल ठीक है, ठीक है, बट ओवरऑल जो इम्पैक्ट होगा पेपर का, दैट विल डायरेक्टली डिपेंड ऑन योर नोवेलिटी. क्लियर? ओके, क्लियर है सबको? ठीक है, क्लियर. सो नेक्स्ट चलते हैं, दैट हाउ टू रीड ए रिसर्च पेपर. एक रिसर्च पेपर को आप पढ़ेंगे कैसे? हाउ टू रीड एन आर्टिकल. तो आपके पास कोई पेपर है, जैसे यही वाला पेपर था, इसके बहुत सारे सेक्शन हैं, तो आप एक लाइन पढ़ेंगे, एब्स्ट्रैक्ट पढ़ेंगे, फिर इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे, ठीक है, फिर रिजल्ट्स पढ़ेंगे. फिर रिजल्ट्स पढ़ने के बाद आपको पता लगा, यार ये पेपर तो मेरे काम का ही नहीं है, ठीक है ना, तो आपकी इतना मेहनत खराब होगी. ठीक है, तो सबसे पहले रीड द टाइटल एंड कीवर्ड्स, देन रीड द एब्स्ट्रैक्ट, एंड देन गो टू द कंक्लूजन सेक्शन. ठीक है, देन गो टू द कंक्लूजन सेक्शन. ओके, इन तीनों चीजों को पढ़ने के बाद, इन तीनों चीजों को पढ़ने के बाद अगर आपको लगता है कि ये जो रिसर्च आर्टिकल है आपके लिए ठीक है, आपकी स्टडी के लिए रेलेवेंट है, तो ठीक है. अगर नहीं है, इन तीनों में आपको कुछ भी लगता है कि ये तो रेलेवेंट नहीं है मेरे टॉपिक से, देन स्टॉप रीडिंग इट, एज दीज आर नॉट मच रेलेवेंट टू योर स्टडी. उस पेपर को बंद कर दो, फिर दूसरा पेपर पढ़ो. दूसरे में एब्स्ट्रैक्ट पढ़ो, टाइटल पढ़ो, कीवर्ड्स पढ़ो, कंक्लूजन पढ़ो, तो आपको लगता है कि कुछ कुछ जो मैं चाह रहा हूं उससे रिलेटेड है, देन गो फर्दर एंड देन लुक फॉर द टेबल्स एंड फिगर्स. देन स्टडी द टेबल्स इन दैट पेपर एंड फिगर्स इन दैट पेपर. पढ़ना नहीं है कुछ भी, देन जस्ट स्टडी द टेबल्स एंड फिगर्स एंड फाइंड आउट कुछ आपका रिलेटेड है उससे. अगर है, देन रीड द इंट्रोडक्शन. उसके बाद आप इंट्रोडक्शन पढ़ना शुरू करो. तो फर्स्ट डिसाइड दैट वेदर दैट पेपर इज रेलिवेंट टू योर स्टडी बाय गोइंग थ्रू द एब्स्ट्रैक्ट, बाय गोइंग थ्रू द कंक्लूजन्स, बाय गोइंग थ्रू द टेबल्स एंड फिगर्स प्रेजेंटेड इन द रिजल्ट. If yes, then read the introduction. And after the introduction, read the results and discussion section. This is the heart of the paper. Very important. Read it very carefully and note down the important points. Okay. Then after reading the result and discussion, go to the experimental part or methods part and get to know that how the experiments or data was collected. Okay. क्लियर हो गया हाउ टू रीड एन आर्टिकल? इट इज क्लियर एवरीबॉडी? ठीक है, अब हम लास्ट टॉपिक पे अपने, दैट हाउ टू पब्लिश. आपने रिसर्च आर्टिकल लिख लिया, बहुत अच्छे से लिख लिया, देन उसको पब्लिश कहाँ करें? आपने लिख तो लिया, उसको प्रेजेंट कहाँ पे करें, पब्लिश कहाँ पे करें? तो वी हैव सम वेज. फर्स्ट इज द कॉन्फ्रेंस. यू कैन सबमिट योर पेपर टू ए पर्टिकुलर कॉन्फ्रेंस. वहां पे थीम देखेंगे आप पेपर, उस कॉन्फ्रेंस की थीम है मटेरियल्स, तो मटेरियल से रिलेटेड आपने पेपर बनाया और उस कॉन्फ्रेंस में सबमिट कर दिया. ठीक है, सो दैट उस पेपर को पब्लिश करना विल बी दी रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड द ऑर्गेनाइजिंग इंस्टीट्यूट. ठीक है, सो टू प्रिफर ए रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी और ऑर्गेनाइजर्स टू पार्टिसिपेट इन द कॉन्फ्रेंस. देर आर एन नंबर ऑफ कॉन्फ्रेंस इन एन ईयर. आप हर कॉन्फ्रेंस में नहीं भेजना, उसी में भेजना है विच इज बींग ऑर्गेनाइज बाई ए रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी और द ऑर्गेनाइजर्स हैव सम वैल्यू और दे प्रोमिस टू पब्लिश योर आर्टिकल. ठीक है, स्पेशली IEEE की कोई कॉन्फ्रेंस है, स्प्रिंगर सपोर्टेड, एल्सवेयर सपोर्टेड, IITs की, NITs की कोई कॉन्फ्रेंस है, तो वहां पे यू कैन सबमिट योर पेपर. ओके, कोई और कॉन्फ्रेंस है, थोड़ा थोड़ा लो लेवल का कॉन्फ्रेंस है, तो दे पब्लिश योर पेपर्स इन द फॉर्म ऑफ प्रोसीडिंग्स. ओके, और ये तो हुआ एक तरीका कॉन्फ्रेंस. दूसरा तरीका है डायरेक्टली टू ए जनरल. डायरेक्टली हम एक जनरल में पेपर भेज देंगे, उसके जो पर्टिकुलर रिव्यू स्टेजेस होंगे उनको फॉलो करने के बाद आपका पेपर पब्लिश होगा. ठीक है, तो डायरेक्टली अगर आप जर्नल्स में भेजते हो, तो जनरल वी हैव टू कैटेगरीज, एट पेड जर्नल्स एंड द अनपेड जर्नल्स. सो पेड जर्नल्स आर दोज
which publishes your journal, your article, your research article in some few days. They have more or less zero, you can say as accountability or trust. तो पेड जर्नल में अगर आप रिसर्च आर्टिकल अपना भेज रहे हो तो इट कुड बी कंसिडर एज अनऑथराइज्ड या अनऑथेंटिकेट. तो आई वुड नॉट सजेस्ट यू टू सबमिट योर पेपर टू सम पेड जर्नल्स, रादर सबमिट दैट इन सम अनपेड जर्नल्स, इन सम गुड जर्नल्स, दैट आई विल डिस्कस. ओके, देन द नेचर ऑफ एन अनपेड जर्नल. The quality of the unpaid journal is generally described with its indexing. उसकी indexing से हम उसकी quality का पता लगाते हैं. Indexing could be Scopus, indexing could be SCI, Web of Science, or some UGC. So these are the societies which approved. If a journal has the certification or name of Scopus or SCI or even UGC. Then that journal is a decent journal and good journal. Then comes the impact factor and site score. So if we have two journals, which are Scopus, SCI and all, one has an impact factor of 2 and the other journal has an impact factor of 0.1, then we can easily conclude that the impact factor with higher value will be more visible journal. So your research will get more views and more citation. There are strong chances that your article will be read by many number of authors if it has a good impact factor, 1 or 2. Then how to check these indexing and impact factors? Then just select the journal. For example, just go through the research papers. Then go to the references section. In this section, it includes the name of the authors. For example, this is the name of the author, this is the title of the paper, and this is the name of the research journal. Okay, ये journal का नाम है. तो आपने फ्लाई ऐश से रिलेटेड कुछ करना था तो कोई पेपर डाउनलोड करो, उसके references में जाओ, इन सब पेपर जहां जहां जिस journal में submit हुए हैं उसको थोड़ा स्टडी करो एंड देन फाइंड आउट अबाउट दोज जर्नल्स. ओके, फॉर एग्जांपल यही जर्नल है, मान लो इंजीनियरिंग साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इसको ही मैंने स्टडी करना है. फॉर एग्जांपल इसको ही मैं देखना चाहता हूँ कि ये जर्नल कैसा है. तो जस्ट गो टू इट साइट, इसकी वेबसाइट में जाओ. देन type the name of that on that site on Google. ठीक है, ये आ गया इंजीनियरिंग साइंस एंड इंटरनेशनल जर्नल, ये इसकी वेबसाइट आ गई. तो यहां पे आप देखो, गो टू एब्स्ट्रैक्टिंग एंड इंडेक्सिंग, यहां पे जाओ एंड जस्ट गो थ्रू दिस लाइन. So, यहाँ पे लिखा है साइंस साइटेशन इंडेक्स एक्सपेंडेड, इट मींस इट इज SCI. ओके, और थोड़ा जाओ वेब ऑफ साइंस, और थोड़ा जाओ स्कोपस. तो जो सारी लिस्टिंग्स थी ये उन सब में एब्स्ट्रैक्टिंग इनका है, इन सब में इसका इंडेक्सिंग है, तो इट इज ए गुड जर्नल. ठीक है, देन गो टू इट्स इंपैक्ट फैक्टर. यहाँ पे आप देखेंगे इस जर्नल का इंपैक्ट फैक्टर है 3.219. So it is a very good journal. Okay, so then you can submit your research by following this submit your paper link to this journal. Okay, so this is how you select a particular journal. Okay, so this is all about for writing the research articles and then submitting it to a particular research journal. Okay, so this is all about